हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। स्वागत है आप सभी का मेरे न्यू ब्लॉग में। और आज मैं जा रहा हूँ कोडमदेसर भैरू जी के मंदिर, जो मंदिर स्थित है लुधियाना में। कोडमदेसर भैरू जी का मंदिर बीकानेर में स्थित है, लेकिन मुझे पता चला कि लुधियाना में भी एक मंदिर स्थित है। सो मैं और मेरे साथ है पवन। सो हम जा रहे हैं कोडमदेसर भैरू जी के दर्शन करने। सो आप देख सकते हैं, ये है जीटी रोड, लुधियाना टू दिल्ली रोड। और अभी हम जा रहे हैं जलंधर की तरफ। इस साइड में एक गांव पड़ता है, गांव का नाम मैं आपको आगे बताऊंगा, अभी नहीं पता है मुझे। और वहां पे है कोडमदेसर भैरू जी का मंदिर और मेरे साथ है पवन। ये आप देख सकते हैं पवन को। सो लेट्स गो टू कोडमदेसर भैरू जी मंदिर। जय भैरूनाथ। तो पवन जी, कैसा लग रहा है आपको मेरे साथ यात्रा करते हुए? बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही ज़्यादा। मेरे साथ अक्सर लोगों को मजा आता है, कि आपको मजा आ रहा है? बिल्कुल। वैसे हम जिनके दर्शन करने जा रहे हैं, उनके दर्शन करके आनंद आ जाएगा पवन जी को। बाकी आज मैंने और पवन ने बहुत कमाई की है, संडे थी। बहुत ज़्यादा। आज हम लोग सुबह से घूम रहे हैं, बस आपको दिखा नहीं पाई वो चीज़ें। बाकी अभी दिखा रहे हैं, ये रास्ते में आ गया एक बहुत ही सुंदर मैकडोनल्ड का। क्या है मैकडोनल्ड का? तो दोस्तों, बटुक भैरव मंदिर, कोडमदेसर भैरू जी, लुधियाना, ये मंदिर हम पहुंचने वाले हैं। बाकी बहुत ही मुश्किल भरा रास्ता रहा हमारे लिए, बहुत ही दुर्गम रास्ता। बाकी फाइनली बहुत सारी मेहनत के बाद मैं और पवन पहुंच चुके हैं कोडमदेसर भैरू जी मंदिर। रात के बज चुके हैं 8 और ये आप देख सकते हैं कोडमदेसर भैरू जी का मंदिर का बोर्ड, श्री बटुक भैरवनाथ मंदिर, कोडमदेसर स्वरूप, दिस वे। और ये हम मंदिर के नजदीक आ गए एकदम। बहुत जटिल रास्ता है। आरती शुरू है और हम आरती के मौके पर ही पहुंचे हैं। रुके अभी बच्चों, रुके अभी हैं बड़े। और ये पवन भैरूनाथ के चरणों में नतमस्तक होते हुए जय भैरूनाथ। बाबा अपना आशीर्वाद बनाए रखें, कोई गलती हो तो क्षमा करें।
जय भैरवनाथ, जय भैरवनाथ। सो गाइस, मैं और पवन ग्रहण कर रहे हैं भैरू बाबा का प्रसाद। सो गाइस, हमने भैरवनाथ के बढ़िया कर लिए हैं दर्शन और ऊपर आ गई है बारिश और अभी हम जा रहे हैं वापस घर और रात के बज चुके हैं 9। सो हाँ तो गाइस, पटुक भैरवनाथ कोडम देसर भैरू जी के दर्शन करके हम लोग अभी निकल चुके हैं वापस घर के लिए और यहाँ से तकरीबन 15 किलोमीटर है घर का सफ़र। हाँ, तो रास्ता बहुत ही दुर्गम है, बहुत ही ख़राब रास्ता है, बारिश भी हो रही है साथ और बारिश भी आ रही है, पर मन एकदम प्रफुल्लित हो चुका है भैरवनाथ के दर्शन करके और भीड़ भी अच्छी खासी थी। और अभी 31 तारीख को जो रविवार पड़ रहा है उस दिन यहाँ पे भैरवनाथ बाबा का भंडारा बड़ा प्रोग्राम है, भैरवनाथ का भंडारा लगेगा ना। सो भैरव भक्त मंडल ने हमें इनवाइट किया है कि आप 31 तारीख को ज़रूर आइए। सो थैंक यू सो मच दोस्तों हमारा व्लॉग देखने के लिए। यदि आपको व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें। और यदि आपको हमारी वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और जुड़े रहें हमारे साथ। थैंक यू सो मच। जय भैरवनाथ।